कहते हैं जंगल का भी एक कानून है। और जब दरिंदों का पेट भरा हो तो वो बिला वजह चीर फाड़ नहीं करते। आप इस वीडियो में देखें कैसे हिरन का एक कमजोर सा बच्चा इतने ताकतवर दरिंदे के पास खड़ा है और इस दरिंदे को भी इसकी मासूमियत पर प्यार आ रहा है। लेकिन इंसान, वो तो दरिंदों से भी बदतर है। आप गजा की सूरत हाल देखें। शायद इतनी मासूम शहादत देख के जंगल के दरिंदे शर्मा जाएं, लेकिन नहीं शर्माई तो इंसानियत।